तो गुड मॉर्निंग। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि सबके अच्छे होंगे दोस्तों, और हम लोग भी अच्छे हैं दोस्तों। और मेरा काम पूरा तैयार हो गया है, तो अभी हम लोग जा रहे हैं दोस्तों खाने के लिए। और तरबूज खाने जा रहे हैं दोस्तों। आज हम लोग फर्स्ट बार खाने जा रहे हैं तरबूज। और तरबूज का खोखला भगत जी कैसे निकाल दिए हैं, देखिए टोपी बनाएंगे कहा के ऐसे निकाल दिया है पूरा अच्छे से काट के। और देखिए सारा मटेरियल यहाँ निकाल के रख दिया है, और खाइबो नहीं किया है और भाग गया है नहाने। तो चलिए दोस्तों, हम दिखाने जा रहे हैं लड़का कैसे नहा रहा है। अपने से नहाता है पूरा एकदम, मैल वैल छुटाता नहीं है। तो नहा रहा है अभी भगत जी। तो देखिए नहा के आ गया लुंगी उंगी करके। बाबा जी बन रहे का। तो देखिए दोस्तों, भगत जी आ गए नहा के, जल्दी आ जाओ फट के। दोस्तों खाने जा रहे हैं, बहुत देखते हैं मीठा है कि नहीं। गाँव बहुत मीठा है दोस्तों, बहुत ही अच्छा लगा। और इसका दाना पूरा ब्लैक है, लग रहा है देसी जैसे, बाहर वाला नहीं है लग रहा है। बहुत मीठा है। ठंडा नहीं लग रहा है? गर्मी के मौसम में ठंडा लगेगा दोस्तों। तो इसको गर्मी लग रहा है दोस्तों। और अब इसका तबीयत भी सही नहीं है, तो भी नहा गया गर्मी के चक्कर में। बहुत ही अच्छा लुंगी बदल रहे हैं। बहुत ही अच्छा लगा दोस्तों, इतना मीठा है कि कहना ही नहीं है। तो अभी हम लोग दोनों खाने लगे हैं दोस्तों, और लड़का सब चल गया है दुकान। तो हम लोग भी जाने के लिए तैयारी कर रहे हैं। और आज थोड़ा सा फास्ट काम कर लिए हैं दोस्तों, तो हम लोग थोड़ा सा रेस्ट ले रहे हैं। वो सब बोलेगा अभी नहीं फाड़ेंगे, और कहे फाड़ दिया। भगत जी से लड़ाई होगा वो लोग का, दोनों का। कैसे मजा आ रहे हैं? आंख बंद कर क्या? दोस्तों लग रहा है दोस्तों इसको एक 2 केजी है दोस्तों। अकेले खत्म? बता रहे दोस्तों, इसमें तो रसगुल्ला भी फेल दोस्तों। और ले दिए। तो देखिए दोस्तों, आज फिर से सेटी बनेगा। तो देखिए इतना सारा सेटी है, 1 केजी से ज़्यादा है। तो आज बनेगा सेटी की सब्जी। तो चलिए दोस्तों, फटाफट हम बना लेते हैं, फिर मिलते हैं। तो देखिए दोस्तों, चालू कर दिए हैं बनाने के लिए। देखिए एक ठो बनाए हैं। तो देखिए दोस्तों, इतना सारा हम बना दिए एक थाली। और देखिए इतना सेटी बचल है, इसको कल बनाएंगे। और इतना सारा हम छिलका निकाल दिए हैं। और देखिए दोस्तों, इतना धूप में हमको अभी बनाना पड़ेगा सेटी का सब्जी। और देखिए चटनी मेरा चढ़ा हुआ है, देख सकते हैं। इतना धूप है, बाप रे बाप। चटनी मेरा हो रहा है, मस्त भुजा गया एकदम। अब इसमें पानी डालेंगे, मसाला पानी। तो देखिए हम इतना सारा पानी डाल दिए हैं, झोर ही अच्छा लगता है ये वाला दोस्तों। अब इसमें हम टमाटर धनिया पत्ता वगैरह डालते हैं, फिर मिलते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमारा पुलिस जवान सब काम कर रहे हैं, देख सकते हैं। देखिए मेरा सब्जी भी तैयार हो गया है। देखिए टपक रहा है खौल खौल सेटी का सब्जी, देख सकते हैं दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, मेरा सब्जी बन के तैयार हो गया, खौल खौल टपक गया। अब जा रहे हैं उतराने दोस्तों। चलिए, सब्जी बनाने का तरीका कैसे लगा आप लोग को लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा। और बाय बाय दोस्तों। देखिए दोस्तों, जा रहा है स्कूल और तैयार हो रहा है। देखिए कैसे बैठा है, बाप रे बाप, सीटी के जैसे लंबा किया है। सीटी कितना लंबा दोस्तों, मेरा दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, बनाना स्टार्ट कर दिए हैं, इस तरह बन रहा है। तो देखिए दोस्तों, इतना सारा इसका छिलका निकल गया। और देखिए कितना मस्त दिख रहा है सेटी मेरा। तो देखिए एक थाली सेटी बना दिए हैं, बहुत ज़्यादा एक थाली। देखिए दोस्तों, मेरा प्याज मिर्ची धनिया कटा कर तैयार हो गया है, आलू भी छिला गया है। और देखिए आलू भी कट दिए हैं पकौड़ी के लिए। और ये है प्याज पत्ता,
अब चलिए दोस्तों फटाफट हम तैयार करते हैं, फिर मिलते हैं ठेला के साथ।